अरे सुनती हो, छोड़ो वीडियो बनाना, हमारा वीडियो वायरल नहीं होने वाला है। क्यों जी, क्यों नहीं होगा? जब हमारे सब्सक्राइबर चाहेंगे तो जरूर होगा। अगर चाहती हो कि हमारी वीडियो वायरल हो तो कुछ ऐसा बनाओ ना कि पूरे यूट्यूब पे नहीं बना होगा। अच्छा ठीक है, आज ऐसा रेसिपी बनाएंगे कि पूरा यूट्यूब पे नहीं बना होगा। ये है नमकीन, ये है कुरकुरे। आज ये दोनों का सब्जी बनाएंगे। क्या क्या क्या? कुरकुरे और नमकीन का सब्जी? हाँ, आप बस देखते जाइए। थोड़ा आदि, थोड़ा लहसुन और थोड़ा जीरा गोलकी को पीस लेंगे। मैं जब अपना नानी के घर गई थी तब ये सब्जी खाई थी। गैस इसको बनाने बहुत आसान है, मात्र 5 मिनट लगता है और ये नमकीन की सब्जी बनके तैयार हो जाती है। आप एक बार जरूर ट्राई करिएगा, हमको तो बहुत अच्छा लगता है खाने में। और मुझे भी रोटी के साथ ये नमकीन की सब्जी बहुत अच्छी लगती है खाने में। और हमारी वीडियो कैसे लगती है? प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब।